सत श्री अकाल जी। स्वागत है तुहाडा चरणजीत किचन विच। अज आपां बनावांगे काढ़ा जो अपने शरीर नूं रीफ्रैश रखेगा। दालचीनी जो खांसी नूं ठीक करदी है, खांसी दे विच कफ पैदा हुंदा, दालचीनी उहदे नाल लड़दी है ते उहनूं खत्म करदी है। लौंग जो कफ जुकाम की वजह नाल मूँह विचों बदबू आउंदी है, उस बदबू नूं खत्म करता है। लौंग जुकाम के वायरसां नूं भी खत्म करता है। फिर लवांगे छोटी इलायची। इलायची भी रामबाण इलाज है कफ का, इसलिए एक इलायची पावांगे। तुलसी इम्यूनिटी का बूस्टर है। तुलसी नूं भी इन्ना क काढ़ना है कि पूरा का पूरा रस पानी दे विच आ जावे। अजमैन पेट की तंदुरुस्ती लई बहुत वधिया रोल प्ले करती है, पेट नूं ठंडा रखदी है अजमैन। उस बाद अदरक ਆਪਾਂ हमेशा देखते हैं कि घर ਦੇ ਵਿੱਚ छोटे बच्चे ਨੂੰ ਦਾਦੀ अदरक ਤੇ शहद मिला के ਦਿੰਦੀ ਸੀ ਤਾਂ ਜੋ ਉਸਦਾ ਜ਼ੁਕਾਮ ठीक हो सके, खांसी ठीक हो सके उसकी। ਤੇ अदरक लड़दा ਜ਼ੁਕਾਮ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਉਸਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਦਾ। ਦੋਸਤੋ बनाऊंगी काली मिर्च। काली मिर्च ना गले की खराश ठीक कर होंदी है। नमक लवांगे, इस तो बाद नमक भी काली मिर्च के नाल मिल के गले नूं तंदुरुस्त करता है। ताही तो दादी कहती सी कि नमक वाले पानी दे गरारे करो जदों गला खराब हुंदा। उस तो बाद लवांगे हल्दी। हल्दी भी एक एंटीबायोटिक है। हल्दी साडे बॉडी विचली एंटीबायोटिक वायरसां नूं भी खत्म करती है। जो सानू खंघ जुकाम हुंदा है उदों सानू डॉक्टर भी एंटीबायोटिक टैबलेट दिंदे हन। नैचुरल एंटीबायोटिक आयुर्वैदिक है यह हल्दी। इसका बहुत ही वधिया काढ़ा बनेगा। दोस्तों ये सारिया चीज़ां असी पा दित्तियां हन। हुण इस नूं इन्ना काढ़ना है कि ये जिस तरह के 300 ml का पानी होवे तां 200 ml ही रह जावे। गुड़ इसलिए इहदे विच आपां गुड़ भी पा सकते हैं तां जो इहदा कौड़ापन ना लगे। तां इसनूं तुसीं इग्नोर भी कर सकते हो। जे तुसी गुड़ नहीं पाना तो अंत विच इस नूं जदों ये कोसा जिहा हो जावे तां इस विच तुसी शहद पा सकते हो। गरम काढ़े विच तुसी शहद नहीं पाउणा, तुसी स्विच कर सकते हो गुड़ या शहद दे विच। इस नूं इन्ना उबालना है कि इस नूं असी जो भी जड़ी बूटियां इस विच पाईयां हन उन्हां दा सारा रस ते असर इस पानी विच आ जावे। इस नूं गिलास विच पा के हुण लवांगे ते जो बच जाएगा उसनूं असी स्टोर कर लांगे। इस नूं दिन दे विच 3 बार पीना है। जुकाम जल्दी तो जल्दी ठीक हो जाएगा। तुसी अपना ते अपने परिवार का ध्यान रखना। जे यूट्यूब ते वीडियो देख रहे हो तो सबसक्राइब कर लेना। जे फेसबुक या इंस्टा ते देख रहे हो तो पेज नूं फॉलो कर देना ते वीडियो नूं दोस्तां नाल शेयर करना बिल्कुल भी ना भुलना। थैंक यू।